तो आज के मिनी ब्लॉग में हम लोग जा रहे हैं खतरनाक वाली ऑफ-रोडिंग करने के लिए। ये चेक करो गाइस, आज अपने ब्लॉग की पहली वीडियो। भाई किधर जा रही साइकिल? आजा, आराम से आना, ठीक है? अरे भाई कहाँ डूब गए भाई, कहाँ डूब गए? ये चेक करो गाइस, हम लोग कहाँ पे आ चुके हैं भाई अपने फायर बाइक लेकर के। अरे मेरे साइकिल में आके मार दिया तुम। ये ऑफ-रोडिंग। अरे भाई कोई देखे तो बोले भाई दोनों साइकिल एक एक चक्का पे चल रहा है। भाई इतना सारा ऑफ-रोडिंग करके हम लोग का हालत ख़राब हो जाता है, गर्मी लगने लगता है, तो हम लोग को मिल जाता है यहाँ पे एक बड़ा सा फ़ैन।